हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। चलिए आज बात करते हैं नोनी फल के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नोनी एक अनानास की तरह का फल है जिसके अंदर जीरोनाइन पाया जाता है। जीरोनाइन काम क्या करता है? जो हमारे शरीर के पोर्स यानी रोम छिद्र होते हैं उनको यह खोलने का काम करता है, जिससे जो भी हम भोजन लेते हैं तो भोजन के अंदर जितने भी पोषक तत्व होते हैं उन सबको यह हमारे शरीर में एब्जॉर्ब करने का काम करता है, यानी उनको हमारे शरीर में अच्छी तरह से पहुंचाता है, जिससे हमारा शरीर स्वस्थ बना रहता है। नोनी फल के अंदर इतने गुण होते हैं जो कि कई बीमारियों में काम आते हैं। जैसे अगर किसी को शरीर में कहीं भी गांठ हो, फोड़ा फुंसी हो, ट्यूमर हो या कैंसर हो तो यह इन सबको गलाने का काम करता है। सांस की हर तरह की प्रॉब्लम्स जैसे अस्थमा, दमा, खांसी, सांस फूलना या जो कोई भी इनहेलर का यूज़ करते हैं उसमें यह बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। पेट की हर तरह की प्रॉब्लम्स, माइग्रेन, फैटी लीवर, हाई बीपी, स्किन प्रॉब्लम्स और थायराइड जैसी बीमारियों में यह बहुत ही बढ़िया सप्लीमेंट है। आगे बताती हूँ कि इसको लेना कैसे है। सुबह खाली पेट 1 कैप्सूल और रात में खाना खाने से पहले 1 कैप्सूल लेना है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। सो थैंक यू, विश यू वेल्थ।